तीन इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल पॉइंट जो कफ से रिलेटेड है। पॉइंट नंबर 1, कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, इसे हमेशा दबाना नहीं चाहिए। पॉइंट नंबर 2, वेट कफ में कफ को सप्रेस नहीं करना बेटर होता है। वेट कफ अर्थात जिसमें अंदर म्यूकस बहुत ज्यादा होता है, यानी वल्गम। इस वेट कफ को अगर सप्रेस कर दिया जाए तो अंदर के म्यूकस ड्राई अप हो जाते हैं और धीरे धीरे क्लियर अप होते हैं। इसलिए इसे पतला करके यानी लिक्विफाई करके बाहर निकाल देना कफ के जरिए में वो बेटर होते हैं। पॉइंट नंबर 3, बच्चों में मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ कफ होते हैं गले के वायरल इन्फेक्शन और एलर्जी। इस कंडीशन में एंटीबायोटिक के कोई भी सिग्निफिकेंट रोल नहीं है। अननेसेसरी एंटीबायोटिक यूज करने पर उसके भी कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं जो हम दूसरे एक वीडियो में बताएंगे। और हमेशा सही नॉलेज लीजिए, फॉलो कीजिए, हेल्दी रहिए।